आइए आपको कनाडा की रेलवे की पहली टनल दिखाते हैं। कनाडा में चूँकि रेलवे सिस्टम बहुत ही पुराना है, लेकिन आज ऑटोवा से टोरंटो वापसी के मौके पर एक शहर ब्रॉक्सविल आने का मौका मिला, जहां पर फेरीज चलती हैं, क्रूज़ चलते हैं, 1000 आइलैंड की एक सैर होती है। और इस दौरान जब यहाँ पर मैंने रिसर्च की तो ब्रॉक्सविल में 3 किलोमीटर दूर हाईवे से, यानी कि शहर के अंदर दरिया के किनारे पे ये फर्स्ट कनाडा की रेलवे टनल है। आइए कुछ इसकी झलकियाँ मैं आपको दिखाता हूँ। अब इस टनल में ट्रेन नहीं चलती, बल्कि ये विजिटर्स के लिए, सयाहों के लिए एक अट्रैक्शन बना दिया गया है। मुख्तलिफ रोशनियों से सजाया गया है, मुख्तलिफ रंगों से सजाया गया है और विजिटर जो हैं, सयाह हैं, बड़ी तादाद में यहाँ पर आते हैं।